क्या आपने कभी सोचा है आपका छींक एक सुपर कार से भी तेज हो सकता है? तो आज मैं आपको ऐसी बातें बताऊंगा जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। तो जब आप छींकते हैं तो उसका स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर जितना होता है, यानी एक लग्जरी कार के टॉप स्पीड जितना। एक चीते का स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर होता है, यानी कि हमारा छींक एक चीते से भी तेज है। छींकते समय हमारे मुंह से 40,000 ड्रॉपलेट्स निकलते हैं जो 8 मीटर तक जा सकते हैं। अब अगली बार छींकते समय ध्यान रखें कि आपका मुंह एक हाई स्पीड सुपर जेट है और छींक रोकना आपकी जान भी ले सकता है। इस वजह से छींक कभी ना रोकें। और ऐसे ही हैरान करने वाले फैक्ट्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।